সানডে অ্যান্ড আমরা চলে এসেছি গান্ধী ভবন মেট্রোতে করে, কারণ এখানে নুমাইশ সবথেকে বড় এক্সিবিশন হায়দ্রাবাদে প্রতি বছর হয়। এটা হচ্ছে 83rd এক্সিবিশন নুমাইশের। তো আমি নুমাইশ সম্বন্ধে বেশ কিছু অবশ্যই তোমাদেরকে জানাবো, যারা আমাদের চ্যানেলের নতুন ভিউয়ার্স বা যারা হায়দ্রাবাদে প্রথমবার এসেছো, যারা জানো না তাদের উদ্দেশ্যে অবশ্যই আমি এর সম্বন্ধে মানে ইন ডিটেইলে বলবো, কখন মানে টাইমিংস অ্যান্ড এন্ট্রি ফিজ, কী কী স্টলস থাকে না থাকে সমস্ত আমি ইন ডিটেইলে ভিডিওতে বলবো। তো ভিডিওটা প্রথম থেকে শেষ অবধি অবশ্যই তোমরা দেখো। So hello everyone and welcome back to our channel The Bomb Connection. So আশা করি তোমরা সবাই খুব ভালো আছো and আমরা খুব ভালো আছি। So নুমাইশ it is a all India industrial exhibition and it was in 2009 when it was renamed as নুমাইশ. The word নুমাইশ means exhibition in Urdu language, representing the open air exhibition of variety products brought by traders and artisans from various parts of the country. নুমাইশ receives traders from not all over India but also from various countries like Iran, Turkey, Bangladesh and other. So the Nampally exhibition started during the rule of Hyderabad's last Nizam Mir Osman Ali Khan in the year of 1938. It was started by a group of Osmania University graduate students with the intention to display locally created products. The first exhibition event had 100 stalls but now it was over 500 stalls. So now let's talk about the place, timings and the entry fee. So the timings of Nampally exhibition are from 3 p.m. to 10:30 p.m. on weekdays and from 3 p.m. to 11 p.m. on weekends. It is organized at the exhibition grounds and Mukaram Zahi Road, and entry fee for the exhibition is rupees 40 per person. Entry is free for children below 5 years of age. So amra ekhon dhuke porechi নুমাইশ exhibition ground er bhetore. আর এখানে তোমরা দেখতে পাচ্ছ এই যে প্লেটস, বাটি, টোটাল যা যা আইটেমস রয়েছে, মতলব ইসকা পুরা প্রাইস কিলো মে মতলব ও লোক সেল কর রহে থে। এক কিলো 400 রুপিস, দেড় কিলো 600 রুপিস, লাইক দ্যাট। আর মানে এদের সে খরিদা হ্যা দো গ্লাস কি কপ
एंड राउंड शेप का एंड दो ग्लास जार्स उसमें चाय कॉफ़ी रखने के लिए। एंड इधर प्राइस रेंज शुरू होता है एक ड्रेस या टॉप 49 से शुरू होता है, ठीक है। एंड इधर आप देख रहे हो आप लोग कि टू सिंगल बेडशीट 400 रुपीज़, देन टू किंग साइज बेडशीट 1500 रुपीज़, कुर्तीज़ वगैरह 999 करके है पूरे। बट चिकन करी कुर्ती के बारे में अगर मैं बोलूँगी तो चिकन करी कुर्ती स्टार्टिंग रेंज है 300-400 से एंड ऑनवर्ड्स। इधर बहुत बहुत सारे चिकन करी कुर्तीज़ का स्टॉल्स लगा हुआ था, मतलब और एटलीस्ट 100 से भी ज़्यादा स्टॉल्स था और इतना सुंदर सुंदर चिकन करी कुर्तीज़ थे कि क्या बताओ आप लोग को। आप लोग देख ही सकते हो कि कितना सुंदर सुंदर है, वो भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप का है, ऐसा नहीं कि एक ही टाइप का है, वैसा नहीं है। तो बहुत सुंदर था, बहुत सुंदर था। कुछ कुछ दुकान में हम लोग गए थे, हम लोग पूछे भी थे, बट उतना अच्छा भी नहीं था, क्योंकि आप लोग जब भी शॉपिंग करेंगे थोड़ा दो तीन दुकान देख के करना डेफिनेटली, क्योंकि ऐसा भी हो जाता है कि एक दुकान से आपको जो मिला वो दूसरी दुकान में उससे भी अच्छा मिल सकता है, ये एक प्रोबेबिलिटी रहता है। तो हम लोग थोड़ा बहुत बाहर से ही देख रहे थे, तो देखते देखते एक दुकान में हम लोग आए, तो उधर का दुकान का जो अंकल था बहुत ही अच्छा था। तो ये देख रही है, ये कुर्ती 600 से स्टार्ट है, वो भी सिंगल कलर का एंड सिंगल वो थ्रेड से ही बुनाई किया हुआ है। एंड इधर ही आके मुझे बहुत अच्छा लगा, इस दुकान का जो कुर्ती का कलेक्शन था बहुत ही सही था। तो मैं देख रही थी लैवेंडर कलर का मेरे पास ऑलरेडी था, बट फिर भी देख के अच्छा लग रहा था बहुत ही ज़्यादा। और मुझे तो चिकनकड़ी कुर्ती पहनना बहुत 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 ज़्यादा पसंद है, जो मुझे पर्सनली आप लोग पहचानते हैं तो आप लोग को पता होगा मैं मैक्सिमम चिकनकड़ी कुर्तीज़ तो बहुत ही पहनती हूँ। तो मैं अंकल को बोल रही थी, अंकल थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट कलर दिखाइए, येलो एश कलर, आई मीन ग्रे कलर, क्योंकि मेरे पास रेड येलो लैवेंडर सारे शेड का ऑलमोस्ट है, सिर्फ ग्रे कलर का एंड और एक होता है ना पिस्ता कलर का, वो टाइप का नहीं है कलर, बट बहुत मन था। एंड ये बेबी पिंक कलर तो बहुत ही मस्त था, बहुत ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि इधर मिरर वर्क किया हुआ था, तो एक इसमें मिरर वर्क का लिया था मैंने। इसका कॉस्ट पड़ा है 600 रुपीज़, दैट इज़ नॉन नेगोशिएबल, ओके। एंड ग्रे कलर का जो कुर्ती उसका प्राइस था 500 रुपीज़, बिकॉज इट्स अ विदाउट मिरर वर्क, ठीक है। मिरर वर्क के वजह से आपका कुर्ती के ऊपर 100-200 प्राइसेस ज़्यादा रहेगा, तो ये मिरर वर्क का था एंड कलर भी बहुत आई सूदिंग था। आपको आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर है। एंड अंकल भी बोल रहे थे हम लोगों को कि बहुत ही अच्छा है, आप ले सकते हो बोल के बोला। एंड जॉर्जेट का क्वालिटी भी अच्छा है, ऐसा नहीं कि चीप जॉर्जेट नहीं है, क्योंकि मुझे तो उतना तो पता है, क्योंकि चीप जॉर्जेट वाला कपड़ा तो 2-3 दिन के अंदर फट सकता है। बट मैं इतना सालों से चिकनकड़ी कुर्ती पहन रही हूँ, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, ठीक है। अच्छा वाला जॉर्जेट का ही हमेशा खरीदना, तो वो लॉन्ग लास्ट करता है, अदरवाइज क्या होता है वो खराब हो जाता है बहुत जल्दी। तो ये कलर लिया मैंने और एक ग्रे कलर का भी देखा था, तो ये कलर मुझे बहुत ज़्यादा वाइब्रेंट लगा, ये रानी कलर का जो था, तो ये मैंने नहीं लिया, तो मैंने ग्रे कलर का एक देखा था। कलर्स तो बहुत ही सुंदर सुंदर था, मतलब किसको छोड़ के किसको लूँ ऐसा फील हो रहा था मुझे। तो ये कलर भी अच्छा था बट बहुत ज़्यादा ब्राइट था, तो मुझे थोड़ा लाइट कलर में लेना था। तो ये जो आप लोग देख रहे हो दैट इज़ कॉल्ड अ छप्पन कली, इसको छप्पन कली बोलते हैं। इसका जो घेरा होता है ना बहुत बड़ा होता है घेरा, अनारकली से भी बड़ा होता है घेरा इसका, देख के आप लोग को समझ में आ रहा होगा। तो इसका ये तीनों कलर था, दो ग्रीन का अलग अलग शेड, एक ग्रे कलर, पिंक कलर एंड येलो। बट मुझे पता नहीं क्यों मुझे ये पिस्ता कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, तो मैं अपने ऊपर ऐसा फैल के देख रही थी कि कैसा लग रहा है। एंड आप लोगों को भी समझ में आएगा फिर कि इसका घेरा तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था,
तो उसके बाद सोचे कि मम्मी के लिए भी कुछ ले लेते हैं, क्योंकि मम्मी के पास चिकन करी का कुर्ती तो नहीं है, डिफरेंट अलग अलग टाइप का कुर्ती है, तो मैं मम्मी के लिए मोदल सिल्क या मोदल कॉटन कुछ है, अगर मैं गलत बोल रही तो आप लोग करेक्ट कर सकते हैं, तो इसके ऊपर चिकन करी का हैंडवर्क का कुर्ती है। इसका कॉस्ट था 1800, बट इट्स अ नेगोशिएबल, आप लोग थोड़ा नेगोशिएट कर सकते हो, बट कम प्राइस का जो है वो नेगोशिएबल नहीं है। तो ये जो पिस्ता कलर का जो 56 कली लिया विथ मिरर वर्क, कॉस्ट है 2500, तो थोड़ा बहुत वो लोग नेगोशिएट मतलब आप लोग कर सकते हैं 300-400 तक, बट उससे ज़्यादा नहीं। ऐसा नहीं कि 2500 की कुर्ती आपको 1000 या 800 में मिल जाएगा, कभी भी नहीं, क्योंकि उसका जॉर्जेट का क्वालिटी बहुत ही बढ़िया था फर्स्ट ऑफ ऑल, एंड उसका जो हैंडवर्क था, जो सिलाई मतलब हाथ से जो सिलाई करके काम हुआ है उसका, दोनों आगे पीछे दोनों कुर्ती का पूरा बहुत हेवी वर्क था, तो ऑब्वियसली नॉट पॉसिबल, उतना कम में तो कोई भी नहीं देगा आप लोगों को। बट उसका रेप्लिकेट भी कुछ बना हुआ है, बट वो उतना अच्छा नहीं है इसके सामने, तो मैंने यही वाला लिया 2500 वाला, बहुत ही सुंदर था, बहुत ही प्यारा था, एंड मम्मी के लिए ये वाला कुर्ती लिया, इसका जो ग्रेडियंट शेड है मुझे बहुत बढ़िया लगा, ललित को भी लगा, तो ये पूरा लिया। एंड जो आप लोग देख रहे हैं कि कुर्ती के नीचे तो इनर्स डेफिनेटली पहनना पड़ता ही है, तो इनर्स का प्राइसेस है 100 रुपीज़ करके, एंड कुर्तीज़ का मैंने लिया दो मिरर वाला कुर्ती, वन विदाउट मिरर वाला, एक मम्मी के लिए, और वो दो मिरर वाला में से एक वाला जो था वो 56 कली विथ मिरर वर्क, जिसका 2500 रुपये प्राइस था, तो आप लोगों को अच्छा डिस्काउंट मिल जाएगा, इधर बढ़िया डिस्काउंट मिलेगा। बट डेफिनेटली ये वाला जो आप देख रहे हैं ना वाइट कलर का, इसका तो 20,000 प्राइस बोले अंकल, इतना मतलब एकदम हाई क्वालिटी का जॉर्जेट के ऊपर काम था। विदाउट मिरर वाला कुर्ती था 500 रुपीज़, विथ मिरर के साथ था 600, इनर्स थे 100। और ये देखिए हमारे लखनऊ का एड्रेस ये वाला ना, ठीक, थैंक यू करिएगा, हम आपको जो है वैसे ले लेंगे और अपना स्टॉल दिखाएंगे। जरूर वाहिद लखनऊ चिकन आर्ट, चिकन करी कुर्तीज़ का तो और भी बहुत सारा आउटलेट था, तो उसके बाद हम लोग दूसरी जगह पे आ गए, ये था फैक्ट्री आउटलेट, जेन फैक्ट्री आउटलेट, इस पर तो बहुत कम प्राइस का भी बहुत चीज़ें था, और ये भी बहुत सुंदर सुंदर अनारकली कुर्ती, बहुत ही अच्छा था, बहुत ज़्यादा अच्छा था, क्या बोलूँ मैं, मतलब मैं अनारकली कुर्ती के ऊपर या फिर चिकन करी कुर्ती के ऊपर इतना ज़्यादा मेरा मतलब वो है, ऑब्सेशन है। इधर जैसे आप देख रहे हैं कि 100 रुपीज़ का है कुछ प्रोडक्ट्स, मतलब बहुत 99 रुपीज़ से स्टार्ट होता है, देन ऑनवर्ड्स जितना मतलब अच्छा क्वालिटी होगा प्राइस भी अच्छा ही होगा उस हिसाब से देखा जाए तो। चलो इधर देख लो, ये ले लो 600 में, चलिए ओनली 600 से 500 ले दो, एंड ये था पूरा फूड का स्टॉल्स, बहुत सारे फूड वैरायटी है, एंड इस तरफ है आप लोग देख सकते हैं कि चिकन करी कुर्तीज़ का स्टॉल्स, मतलब बहुत था, बहुत 100 के ऊपर स्टॉल्स था शायद चिकन करी कुर्तीज़ का। तो हम लोग सोच रहे कि क्या खाना खाए, क्योंकि इतना ज़्यादा अंदर भीड़ था, तो हम लोग सोचे कि चलो अभी निकलते हैं, अभी देख लेते हैं पूरा, क्योंकि एक दिन के अंदर पूरा एग्जीबिशन ग्राउंड घूम के देखना काइंड ऑफ इम्पॉसिबल है, बहुत बड़ा जगह पे ये एग्जीबिशन स्टॉल लगा हुआ था। तो इधर तो हैंडीक्राफ्ट वुडन आप लोगों को
पता ही है, शिल्परामम में भी रहते हैं, तो शिल्परामम से शायद आए होंगे। एंड ये जो स्टॉल है ये बंगाली दादा स्टॉल, तो इधर से भी थोड़ा बहुत हम लोग फ्लावर्स थोड़ा खरीदे थे। तो मैं देख रही हूँ कि क्या क्या लेना है क्या क्या नहीं, क्योंकि अच्छा लगता है घर में सजा के रखने के लिए, बहुत सुंदर है। तो ये मैं थोड़ा बहुत देख के ले रही हूँ कि मतलब मैचिंग करके किसके साथ कौन अच्छा जाएगा या नहीं जाएगा। तो उधर जो बंगाली दादा था तो बहुत हेल्प किया, एंड बंगाली दूसरे बंगाली के देख कर तो समझ में आ ही जाता है कि ये भी बंगाली है। तो वो दादा भी बोल रहे हैं आपको कैसे समझ में आया कि मैं बंगाली हूँ, ना देख के पता चल जाता है, बंगाली बंगाली को नहीं पहचानेगा तो कैसे होगा। तो वो हो जाता है ना एक बॉन्डिंग सा। तो इधर लेने के बाद हम लोग दूसरे जगह पे भी गए थे। এই শিল্পটা বাঙালিদের ছাড়া অন্য কেউ করতে পারে না। तो जो दादा था, तो दादा देखा कि हम लोग बंगाली है, तो बंगाली होके जो होता है ना एक बॉन्डिंग सा, तो दादा ने क्या क्या बोला कि ठीक है चलो मैं आप लोगों को देख के दे देती हूँ। और जो मैं एकदम पहला वाला लिया था येलो रेड का, तो बोला कि वो बाद में ख़राब हो जाएगा तो दीदी मत लो वो वाला। तो वो दादा ने खुद ही रख दिया वो चीज़ कि ख़राब चीज़ देख के क्या फ़ायदा, क्योंकि वो बाद में ख़राब हो जाएगा। তো এটা হচ্ছে একজন বাঙালি দাদা তার স্টল, ঠিক এদিকে টয়লেটের পাশে। আর এই ফুল নিয়েছি চলো। अब ये हैंडमेड फ्लावर्स का मैं प्राइस बोलती हूँ आप लोगों को, 20 रुपीज़ से स्टार्टिंग है, 20-30-40 के आसपास रहते हैं एज पर द फ्लावर क्वालिटी एंड फ्लावर का जो डिज़ाइन है उस हिसाब से। उसके बाद हम लोग घूम रहे इधर उधर, तो इधर देखा कि मार्बल के ऊपर इतना सुंदर मतलब मूर्ति स्टैचूज़ वगैरह थे, मतलब बहुत ही अच्छा था, बहुत ही देखने में, तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये। तो इधर बहुत बहुत सारा हैंडीक्राफ्ट्स के दुकान थे। तो होने के बाद हम लोग आ गए ईरानी चाय पीने के लिए। हैदराबाद में आके ऑब्वियसली ईरानी चाय तो बनता है, मतलब हम लोग को बहुत पसंद है ईरानी चाय। दो ईरानी चाय हम लोग को 80 रुपीज़ पड़ा।
तो उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते चले, आगे जा रहे, बहुत जगह है, मतलब एकदम भूलभुलैया जैसा है। अगर एक लेन छूट गया तो पता नहीं कौन से लेन में फिर चले जाए। तो हम लोग इधर उधर घूमने के बाद इधर एक मिड पॉइंट में आए, तो इधर एक स्टैचू बना हुआ है, इधर चॉकलेट का फाउंटेन जैसा है, ठीक है, जो बच्चे लोगों को बहुत पसंद है। बच्चे लोगों को क्या, हम लोग बड़े लोगों को भी पसंद होता है ये चीज़। तो ये बहुत सारे जैन फैक्ट्री आउटलेट, तो बहुत सारा स्टॉल्स था, आप लोग विजिट कर सकते हैं, जिसको जो प्राइस में चाहिए वो आप लोगों को मिल जाएगा। इधर देख रहे हैं 149, 299 सब प्राइसेस का है, ठीक है, कम बजट का भी है, जिन लोगों को थोड़ा कम में लेना है वो लोग डेफिनेटली विजिट कर सकते। इधर शायद वो शूटिंग गन का कुछ है शायद, आई मीन वो फोड़ते हैं ना बलून्स, उसके बाद थोड़ा गिफ्ट मिलता है, जैसे बच्चे जैसे हम लोग जब छोटे थे तब हम लोग करते थे ना। तो ये भी था भटूरा, ये भी एक बड़ा वाला फूड का स्टॉल था, बट और ये देखिए पापड़, कितना बड़ा बड़ा वाला पापड़। तो इधर से होने के बाद हम लोग आ गए एक, मतलब फूड की जगह पर आए, इट्स अ फूड हब, ठीक है। और इधर जो कश्मीरी कावा भी मिल रहा था, तो देखिए कितना सुंदर है ये जो पतीले में कावा, कश्मीरी कावा, ठीक है। तो कश्मीरी कावा इधर मिल रहा है, जो कश्मीर से आए हैं ये भैया। उसके बाद हम लोग जा रहे हैं ये पिस्ता हाउस के तरफ, सोचे थे कि हलीम खाएंगे, बट इतना ज़्यादा लाइन था कि मन नहीं किया उतना लाइन देके, और हाथ में सामान भी बहुत सारा हो गया था, लाइन देके खाने का उतना मन नहीं हो रहा था कि इतना लाइन कौन देगा भाई। तो ये पिस्ता हाउस का हलीम, पिस्ता हाउस का ज़ाफ़रानी बिरयानी जो बहुत फेमस है हैदराबाद में, एंड ये दुबई से भी एक आउटलेट आया है, हम लोग देखा दूर से ही देख रहे थे कि करीब में नहीं जा पाए, इतना रश था। बट आप लोग जो क्राउड देख रहे हैं, ये क्राउड कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। लास्ट टाइम, मतलब लास्ट ईयर हम लोग जब गए थे, इतना ज़्यादा क्राउड था, जैसे लोग लग रहा है कि अभी स्टैम्पेड हो जाएंगे इधर ही, इतना ज़्यादा क्राउड था। आपको लोग पीछे से इतना पुश कर रहे, मतलब धकेल रहे कि आप खुद ही आपको, आप आगे चले जाएंगे ऐसा है। तो हलीम तो बहुत फेमस है, मस्कटी आइसक्रीम भी बहुत फेमस है। तो हम दोनों का ही बहुत थोड़ा बहुत सर्दी हो रहा था, तो नहीं खा पाए मस्कटी आइसक्रीम। ललित का तो बहुत फेवरेट है मस्कटी आइसक्रीम। और ये देखिए पिस्ता हाउस के सामने हलीम के लिए कितना लोग, भीड़ है, बाप रे बाप। तो मैंने बोला नहीं, चलो छोड़ देते हैं, अगर फिर से आप आए नेक्स्ट टाइम तो देख सकते हैं, क्योंकि पॉसिबल नहीं है इतना लाइन देके हलीम खाने का। तो जाते जाते फिर से देखिए कालीकुट हलवा, ये ठीक है, इधर हलवा भी मिल रहा है, बहुत सारा। ये देखिए पूरा लाइन देके कारपेट्स का है, डिफरेंट बड़ा छोटा सारे कारपेट्स था। ये वेफल फैक्ट्री है, मतलब वेफल्स आप लोगों को पता है, चॉकलेट वेफल्स, डिफरेंट वेफल्स रहते हैं। तो होने के बाद हम लोग सोच रहे इधर राइड्स कहाँ है, बट हम लोग मिस कर गए, राइड्स था और भी दूसरे जगह पे राइड्स था, जो झूला हम लोग झूलते हैं ना, तो उस तरफ हम लोग को पता नहीं चला कौन से तरफ था। तो ये था स्मोकी कैंडी, इस बार का बहुत फेमस, जो देखा लास्ट टाइम तो मैंने नहीं देखा था, तो स्मोकी कैंडी देखिए। तो ये भी हम लोग नहीं ट्राई कर पाए, बिकॉज ऑफ सर्दी होके रहा था तो नहीं ट्राई कर पाए। तो ये देखिए अयोध्या के राम मंदिर का एक बना हुआ है, थोड़ा बहुत एक छोटा स्टैचू में बना के रखे हैं। आप लोग सबको पता है कि 22 जैन राम मंदिर का वो इनॉग्रेशन हुआ अयोध्या में, तो बहुत सुंदर है, मतलब डेफिनेटली उधर तो जाना ही है, कभी ट्राई करेंगे उधर अयोध्या में जाने के लिए। और इधर था बच्चे लोगों का राइड्स, बड़े लोग भी ऐसा है इधर, बट हम लोग को लगा कि वो बड़ा झूला इस बार नहीं आया, बट बाद में पता चला कि हम लोग मिस कर गए, हम लोग वो साइड गए नहीं, क्योंकि समझ में नहीं आया था, ठीक है। तो ये देखिए पूरा, मतलब राइड करने के लिए पूरा इधर चीज़ें हैं, तो आप लोग राइड भी कर सकते हैं, और
बड़ा वाला झूला एंड मौत का कुआ जो रहता है ना, जो गाड़ी वगैरह ऐसा सर्कल वे में घूमते रहते हैं, वो भी आया है, बट हम लोग वो मिस कर गए। तो डेफिनेटली आप लोग वो देख सकते हैं, क्योंकि हम लोग नहीं, हम लोग को समझ में ही नहीं आया वो कौन से तरफ था, क्योंकि इतना बड़ा ग्राउंड था कि समझ में नहीं आया हम लोग को। तो इधर थोड़ा बच्चे लोग को देख रहे थे कि, और मैं अपनी बचपन याद कर रही थी कि कितना अच्छा था यार बचपन के टाइम, हम लोग कितना झूला झूलते थे, ये वगैरह देखिए कितना अच्छा लग रहा है, बच्चे लोग कितना इंजॉय कर रहे हैं झूले में। उसके बाद हम लोग आ गए ये जो पोटैटो ट्विस्टर है जो बहुत ही फेमस है, तो मेयोनीज वाला भी है, विदाउट मेयोनीज भी है। तो पोटैटो ट्विस्टर हम लोग लिए थे, तो एक पोटैटो ट्विस्टर कॉस्ट है 150 रुपीज़। तो एक लेने के बाद हम लोग वो अच्छे से एक खा लिए, एंड बट पहले से फ्राई करके रखे थे तो उतना हॉट नहीं था। तो ये जो था पूरा आउटलेट आप देख रहे हैं, कश्मीर से आया हुआ है अमर सिल्क रफल हैंडलूम्स एंड बहुत सारा कश्मीरी मतलब ड्रेसेस जो लेडीज लोगों का रहता है, बैग से लेके वल मतलब छोटा छोटा क्लच ऐसा पूरा सब कुछ था। तो इधर आके हम लोग लिए कैरमल पॉपकॉर्न जो बहुत अच्छा लगता है खाने में। एंड इधर जो देख रहे हैं ना आप लोग कि ये कटिंग मशीन्स जो रहते हैं ना कि एकदम स्लाइड करके कटिंग्स का वो था। तो होने के बाद हम लोग अभी पूरा घूम के ऑलमोस्ट 3 to 4 hours घूमे, घूमने के बाद हम लोग बाहर आ गए और इधर था कॉटन कैंडी, अंदर भी शायद होगा बट हम लोग शायद उस तरफ नहीं गए इसलिए नहीं देख पाए। तो अभी ये चलेगा 15 फरवरी तक, 1 जन से शुरू हुआ है नुमाइश का एग्जीबिशन, 15 फरवरी तक ये चलेगा। तो आप लोग ज़रूर आइए, विजिट कीजिए नुमाइश, बहुत अच्छा है, बहुत कुछ शॉपिंग कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए और ब्लॉग को एंड तक ज़रूर देखिएगा। খুবই আনন্দ আর খুব বেশি ভিড় ছিল না, আমরা ভাবলাম যে সানডেতে অনেক বেশি ভিড় থাকবে, তো সেই হিসাবে খুব ভালো লাগলো আর ব্লগটা আমি খুব তাড়াতাড়ি আপলোড করেছি, আনন্দ হলো, প্রচুর স্টল অনেক ধরনের স্টলস আছে জামা কাপড়ের বেশি, বাট সব রেঞ্জের মধ্যে সবার অ্যাফোর্ডেবিলিটি উপর, যার যেরকম অ্যাফোর্ডেবিলিটি সেরকম ধরনের জিনিস অ্যাভেলেবেল, মানে 30 টাকা থেকে শুরু করে 30,000 টাকার অবধি জামা কাপড় সব রকম সব কিছু আছে। তবে সেটা নিজেকে দেখে একটু বার্গেন করে নিতে হবে, বাট বার্গেনিং ইজ মাস্ট। তো ব্লগটা এখানে এন্ড করছি, সবাই খুব ভালো থাকো, সুস্থ থাকো, চ্যানেলটা সাবস্ক্রাইব করতে একদম ভুলো না।